भैया ना यहाँ पे KFC है ना? हाँ जी KFC शिट पागल आदमी है क्या पूरी चीट इसके। अरे यार गंदा इंसान है यार। देखिए सॉरी बोल के भी नहीं गया, बदतमीज मैनर्स लेस नहीं का। कहाँ पर है भैया? उस साइड है KFC। हाँ जी साइड ठीक है भैया। ये रही अच्छा एक उधर भी है। ठीक है थैंक यू। एक्चुअली ना प्रैंक शो चल रहा था YouTube पे, प्रैंक कर रहे थे हम लोग। वेलकम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं फिजूल टीवी। हम लेकर आए आपके लिए कौन है प्रैंक। आज हम परफॉर्म करने वाले हैं स्नीजिंग प्रैंक। भैया यहाँ पे कहीं पे KFC है ना? मैं तो डर गया, मुझे बोला आ गया। कहाँ पर है भैया KFC? अच्छा ये दिख गया भैया। एक्चुअली वो एक छोटा सा YouTube प्रैंक चल रहा था, तो इसके लिए वो पानी की बोतल थी उसके हाथ में, इसने मुंह धोई थी। यूट्यूबर एक्चुअली में कोई ठीक नहीं। वो वहाँ पे कैमरा लगा था, शूट कर रहे हैं छोटा सा प्रैंक उसी के लिए। क्यों अंकल, ये KFC कहाँ पर है? सामने है? Run. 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 Run.
भाई साहब यार एक बार ना अभी केमिस्ट से वो खरीदा था क्लोरोफॉर्म, यार एक बार सुन के बता दो कि इसमें क्लोरोफॉर्म है, एक बार बता दो यार। अरे एक बार सुन के भाई बता दो यार, यार प्लीज यार भाई।